अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। आज दरअसल मैं आपसे एक छोटी सी रेमेडी शेयर करने जा रही हूँ। शहद का तो आपको पता ही है, सदियों से वो अपने तबी फ़वाइद की वजह से इस्तेमाल होता आ रहा है। लेकिन अगर आपको बहुत ज़्यादा खांसी है तो आपने करना क्या है, जस्ट 1 चम्मच शहद लेना है और उसमें 1 चुटकी आपने नमक डालना है। वो कोई सा भी आप नमक डाल सकते हैं जो नॉर्मल आपके घर में यूज़ होता है, या फिर अगर आप काला नमक डालना चाह रहे हैं वो डाल लें। दैन आपने उसको बॉयल करके फिर उसको जब ठंडा हो जाए तब आपने उसको यूज़ करना है, तो इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा।